दीपू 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 शेर को कोई ताज नहीं पहनाता, लेकिन फिर भी वो बादशाह ही रहता है और लोग उसे मानते हैं। बादशाहों में सबसे बड़ा बादशाह वही होता है जो बेताज बादशाह हो। दीपू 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 Speaker check. भैया ई देखा ई डीजे के ऑपरेटर आई गए। इनका नाम है ऑपरेटर पोक्कान और इनके मालिक का नाम है चौक्कान। अब हमारे सामने पोक्कान पोकी ही और इनके मालिक टेंशन में चौकी ही थर्रा। हम हैं रॉकी साउंड सिस्टम, ढाड़ी बाजार, गोरखपुर वाले।